पता है मैंने क्या महसूस किया डॉक्टर, कि बच्चा तो अंदर भी जिंदा होता है, बड़ा होता है, सांस लेता है, खाता है, हाथ पैर चलाता है। मुझे तो लगता है हमारी बातें भी सुनता है। मैं उसे बाहर मारना था और अंदर मारना सही। ऐसा क्यों? उसे अंदर ही क्यों नहीं अपना लेते लोग? जैसा भी हो, बच्चा तो बच्चा